भाई पहले वाला रील तुम यार देखो क्या होता है भाई। सुमन मेरे छोटे भाई के लास्ट साथ तक खाली बने रहिए भाई, वीडियो भी देखना क्या होता है। तो भाई फोटो नीचे लेता है शुभम और इसके भाई के साथ, इसके साथ भी देखते हैं क्या होता है। जुबैर, जुबैर, टाइम कितना हो गया? तो भाई अभी लगता है क्या काफी लेट हो होता है गया। इन लोग के साथ, इन लोग के साथ अच्छा क्या ठीक है, मैं करना चाहिए वॉशरूम आप क्या लोग कमेंट में जरूर बताइएगा मेरे भाई। देख तो यार रुस्तम,